मोदी की जुबान से राफेल की कमी आज देश ने महसूस की है। बार बार कहता था हमारे पास राफेल, और इस पे उसको नाज था। राफेल का नाम लेते उसकी बाछें खिल जाती और वो राफेल राफेल करता फिर रहा था। लेकिन फिर राफेल को भागने के रास्ते भी नहीं मिले हैं। वो अबाबीलों से हाथी मरवाना जानता है। वो रब है, वो अहकमुल हाकिमीन है। उसने अबरा के हाथियों को नेस्तो नाबूद करके रख दी। तुम्हारे राफेल का जो हाल हुआ, पूरी दुनिया तुम पे थू थू कर रही है, और हमारे अबाबील तुम्हारे मुकाबले में डटे हुए, और इंशाअल्लाह पाकिस्तान फातेह बन के उभरेगा। कौम मुत्तहिद हो चुकी है। पाक फौज की पुश्त पे पूरी कौम खड़ी है। अपने जवानों के साथ, अपने शेरों के साथ ये कौम खड़ी है। मत कोई भूल में रहे। दाखिली इख्तिलाफात आने वाले दुश्मन की जारहियत के मुकाबले में खत्म हो जाते हैं और कौम में मुत्तहिद हो जाते। तुम्हारे इस इक़दाम ने कौम को यकजा कर दिया है, कौम को खड़ा कर दिया है। हमारे शेर दिल मुजाहिद जो